मौसम बहुत अच्छा है। मुझे अभी बताता हूँ। न जाने पाए। मारो और मारो। सरेंडर कर दो। पकड़ो, ये भी ले।
बचकर न जाने पाए। सरेंडर कर दो। ये ले वीआईपी ट्रीटमेंट। बहुत हो गया, एनकाउंटर कर लो। ये ले वीआईपी ट्रीटमेंट। आईटीए सुपरफास्ट एक्सप्रेस कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर आने वाली है। बहुत हो गया, एनकाउंटर कर लो। एनकाउंटर कर लो। पकड़ो, बचकर न जाने पाए। यही खड़ा रहे, मेरे लोग आएंगे। बहुत हो गया, एनकाउंटर कर लो। अरे पुलिस पुलिस, मुझे बचाओ। हो गई ना हवा टाइट, सरेंडर कर दो। ये ले, ये भी ले, ये ले, ये भी ले। पकड़ो, बचकर न जाने पाए। हो गई ना हवा टाइट। ये ले, ये भी ले। पकड़ो, बचकर न जाने पाए। यही खड़ा रहे, मेरे लोग। बचकर न जाने पाए। कानून के हाथ बहुत गंदे